वेलकम टू माय चैनल। आज हम बनाने जा रहे हैं बदलते मौसम में इम्यूनिटी बढ़ाने वाला चिकन सूप। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने चिकन्स के बोन्स वाले पीस ले लिए हैं। आप बोन्स वाले पीस की जगह नॉर्मल पीस भी ले सकते हैं, किंतु बोन्स वाले पीस से ही ये ज़्यादा अच्छे बनते हैं। अब मैंने सबसे पहले इसमें 1 स्पून विनेगर ऐड कर दूँगी। उसके बाद मैं इसमें कटे हुए अदरक और लहसुन मिला दूंगी। उसमें 1 चम्मच मैं नमक मिला रही हूँ और काली मिर्च का पाउडर। इस सब को हमें बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है। जैसे ये बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएगा, हम इसे आधे घंटे के लिए मैरिनेट करके रख देंगे। अब मैंने एक प्रेशर कुकर ले लिया है। अब मैं प्रेशर कुकर में ये चिकन के पीसेस डाल दूंगी। अब मैं इसमें आवश्यकता अनुसार पानी डाल दूंगी ताकि चिकन के पीस अच्छे से डूब जाए। करीबन मैंने यहाँ पे 2 कप जितना पानी ले लिया है। अब मैं इसको ढक दूंगी और इसको एक सीटी आने के बाद मैं लो कर फ्लेम में इसे 15 मिनट तक पकाऊंगी। अब मैंने यहाँ पे कुछ वेजिटेबल्स ले लिए हैं। यहाँ पे मैंने कॉर्न, कटे हुए गाजर के पीस और बीन्स लिए हैं और कटे हुए अदरक और लहसुन। 15 मिनट बाद मैंने इसे कुकर से बाहर निकाल लिया है। मैंने इसके स्टॉक को अलग कर लिया है। अब ये ठंडा हो गया है। अब मैं चिकन के पीस को एक प्लेट में निकाल लूँगी। अब मैं बोन से फ्लैश को अलग कर दूँगी। आप चाहे तो इसे हाथ से भी कर सकते हैं या फोर्क की मदद से भी कर सकते हैं। बड़ी आसानी से ये निकल जाएगा क्योंकि हमने इसे अच्छे से बॉईल कर लिया है। ये सूप आप बच्चे बड़े सभी को दे सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा इम्यूनिटी बढ़ाने का काम करता है। देखिए कितने आसानी से ये निकलते जा रहा है। जो हमको वेस्ट पीस है वो उसे हमें अलग कर देना है इससे। इस तरह हम सारा निकाल के रेडी कर लेंगे। अब मैंने एक पैन ले लिया है। मैंने एक पैन में 1 चम्मच तेल ऐड करूँगी। अब जैसे ही तेल थोड़ा सा गर्म हो जाएगा, मैं इसमें कटे हुए अदरक और लहसुन, जिसे मैंने फाइनली चॉप कर लिया था, उसे ऐड कर देंगे। इसको हमें कुछ देर तक फ्राई करना है ताकि इसका कच्चापन दूर हो जाए। ये फ्राई हो गए हैं। अब मैं इसमें जो वेजिटेबल्स काट के रखे हैं इसे ऐड कर दूँगी। आप अपनी पसंद के वेजिटेबल्स में डाल सकते हैं। मेरे पास जो अवेलेबल था मैंने वही डाला है। इसमें स्प्रिंग अनियन बहुत अच्छे लगते हैं, पालक बहुत अच्छा लगता है। ये सभी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। इस सबको हमें थोड़ा सा फ्राई कर लेना है ताकि इसका टेस्ट अच्छे से बढ़ जाए। अब मैं जो चिकन का स्टॉक बना के रखा था वो ऐड कर दूँगी। मैं चिकन के स्टॉक के साथ थोड़ा और पानी भी ऐड कर देती हूँ। इसको हमें पहले अच्छे से गर्म कर लेना है। उसके बाद हमने जो स्वीट कॉर्न रखे हैं वो ऐड कर देंगे। इन सबको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। सब्जियों को थोड़ा सा फ्राई करके डालने से सब्जियों का टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है। नमक हमने पहले भी स्टॉक में ऐड था, इसलिए नमक हमें थोड़ा सा ही डालना है इसमें। अब उबाल आने लगा है इसमें। अब इसे हमें ढक के करीबन 10 मिनट के लिए पकाना है। अब हम इसे खोल के एक बार और चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हैं सब्जियां अच्छे से नरम हो गई हैं। अब जो हमने
चिकन के बोनलेस पीसेस रखे थे उसे ऐड कर देंगे। इस सबको हमें बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। अब जैसे इसमें उबाल आ जाएगा, करीबन हमारा ये सूप बन के तैयार है। आप इसमें रेस्टोरेंट स्टाइल लाने के लिए कॉर्नफ्लावर ऐड कर सकते हैं, किंतु मुझे ऐसा पतला सूप ही पसंद है, इसलिए मैंने इसमें कॉर्नफ्लावर ऐड नहीं किया है। कुछ देर उबाल लूँगी मैं इसे, ताकि थोड़ा थिक हो जाए। आप जब घर में बनाएं, बिना कॉर्नफ्लावर डाल के भी इसे घर में बना सकते हैं। मैं इसमें फ्लेवर के लिए थोड़ा सा काली मिर्च ऐड कर रही हूँ। एक बार और अच्छे से मैं मिक्स कर देती हूँ इसको। ये सूप सर्दियों में बहुत ही गुणकारी है। ये हम इम्यूनिटी बढ़ाने का बहुत अच्छा काम करता है। ये सूप बच्चों बड़े सभी को ज़रूर पीना चाहिए। मैंने इसमें 1 चम्मच बटर डाल दिया है। बटर ऑप्शनल है, आपको पसंद है तो आप इसे ऐड कीजिएगा, किंतु बटर डालने से इसका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है। अब हम इसको गर्मा गर्म सर्व कर देंगे। गर्मा गर्म हमारा सूप बन के तैयार है। रात में आप डिनर में फ्रेंच टोस्ट के साथ इस सूप को खाइए। ये खाने में बहुत स्वादिष्ट होता है और गुणों से भरपूर हो गया है। इस सूप को आप घर में ज़रूर बनाइएगा। बहुत ही डिलीशियस सूप है। आपको ये सूप की रेसिपी कैसी लगी, बनाने के बाद मुझे लाइक करके कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।